मैं मानता हूं कि वहां बीजेपी के कार्यकर्ताओं को इस प्रकार की कार्यवाही करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। वहां के कार्यकर्ता वैसे जो हमारे कार्यकर्ता हैं वो तो सारे पूर्व की ये भयावह स्थिति में लोगों के काम में उलझे हुए हैं और वैसा कोई मुद्दा भी नहीं है कि राहुल जी की कार पे और इसके काफिले पे हमला करना की कोई वजह हो। ऐसी कोई तनातनी चल रही हो, ऐसी कोई मैटर भी नहीं है। तो ये क्या होगा वो जब अथॉरिटियां चेक करके बताएंगे तो पता भी चलेगा। मगर इस घटना वो दुर्भाग्यपूर्ण घटना है और मैं इसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए भी सरकार से विनती करूंगा।